तो फाइनली आ चुका है हमारा पार्सल जो मैंने मंगाया था फ्लिपकार्ट के ग्रेट इंडियन फेस्टिवल से। तो मैंने इसे सेल के दूसरे दिन ही ऑर्डर कर दिया था। तो ये है बेडशीट, डबल बेडशीट। तो हम इसे अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि यह कैसा आया है। तो लगभग 7 से 8 दिन में डिलीवर हुआ है हमारा पार्सल। दशहरा के कारण थोड़ा लेट तो हुआ है, पर कोई बात नहीं। ये रहा हमारा बेडशीट जो रेड और व्हाइट के कॉम्बिनेशन में है। इसमें हमको 2 पिल्लो कवर भी मिले हैं और ये हमें पड़ी है लगभग 300 की। प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो काफी बढ़िया क्वालिटी की लगी मुझे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हैप्पी दशहरा।